हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं वह है तुलसी का पौधा और तुलसी के फ़ायदे के बारे में हम आपसे बात करेंगे। अब तुलसी जो है पूजा में हर जगह काम आती है और इसका बहुत बड़ी औषधीय रूप में भी जो है इसका प्रयोग किया जाता है। इसके पत्ते, इसके बीज, इसका जड़, इसका तना, सारे कुछ जो है बहुत ज़्यादा काम आते हैं। दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके और आप जो है एक से एक जानकारी प्राप्त कर सकें। हमें खुशी इस बात की है कि आप जो हमारे चैनल को पिछले काफ़ी दिनों से जो है सब्सक्राइब कर रहे हैं और बहुत अच्छा लग रहा है। दोस्तों, जो तुलसी की स्थान है उसको आप रखने की जगह भी हम बताएंगे कि कहाँ पर जो है आप रखेंगे तो आपको हानि हो सकती है। इसलिए जो है जहाँ पर इस तरीके के पूरी चीज़ें हम आपको डिटेल में बताएंगे। और सबसे पहले तो दोस्तों, यदि हम बात की जाए तुलसी के पत्तों की, तुलसी के पत्ते यदि कोई भी व्यक्ति जो है बुखार होता है, जैसे सर्दियों का मौसम है, उसमें 2 से 3 पत्ते जो है तुलसी के पत्ते के चाय में या चाय के पानी में पका करके ऐसे व्यक्ति को काढ़ा पिला दिया जाए तो सर्दी, जुकाम, छींकें आना, जिसका गला रुका हुआ हो, उसके साथ आप जो है क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा अदरक डालें और अदरक को जो है आप पीसकर थोड़ा सा अदरक डाल दें या फिर ऐसे तो तोड़ के थोड़ा अदरक डाल दें तुलसी के पत्तों में। और उससे जो है बहुत जल्दी गला ठीक हो जाएगा और बहुत ज़बरदस्त आराम मिलेगा। इतना फ़ायदेमंद है दोस्तों। और तुलसी को यदि बुखार हो किसी व्यक्ति को तो उसमें भी जो है उस व्यक्ति को जो है इसका काढ़ा बनाकर दे दिया जाए तो उसके लिए बहुत अच्छा रहता है। काढ़ा आप कैसे बनाएंगे, 2 से 3 पत्ते जो है आप तुलसी के पत्ते डालिए। और बुखार यदि पुराना है तो आप क्या करना है, 2 से 3 पत्ते आप जो है काढ़े में तुलसी के डालिए और 3 से 4 पत्ते आप नीम के डालिए। और आप क्या करेंगे कि उसमें थोड़ा अदरक डाल लीजिए और आप उसमें दूध मत डालिए, उसमें शहद डालिए। मीठे की जगह आपने चीनी की जगह, शुगर की जगह आपने उसमें शहद डालना है। दोस्तों, उसको आप बुखार वाले व्यक्ति को कूट कर पिला दें काढ़े को तो आप देखेंगे कि बहुत ज़बरदस्त रिकवरी करेगा, बहुत ही ज़बरदस्त काम करेगा। इतना फ़ायदेमंद है दोस्तों यह जो है तुलसी का फ़ायदा ज़बरदस्त है। और तुलसी की बात की जाए तो जैसे बहुत ज़्यादा मक्खियाँ लगती हैं, आपके घर के आसपास बहुत ज़्यादा मक्खियाँ हैं, आपके शरीर पर जो है भिन भिन रहती है कि बहुत ज़्यादा मक्खियाँ हैं, तो आप क्या करेंगे, तुलसी के पत्तों को 10 से 15 दिन जो है सरसों के तेल में डाल कर रख दें और उसको जो है आप अपने शरीर पर लगा लें। आप देखेंगे कि आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा, बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा। आपके आसपास भी नहीं फटकेगी एक भी मक्खी। और दोस्तों, यदि आपके जो है किसी भी प्रकार का फोड़ा फुंसी है तो उसके लिए भी ज़बरदस्त काम करेगा तुलसी का पत्ता। इसके लिए आप क्या करेंगे, इसी तरीके से आप तेल बना लें कि आपने क्या करना है, तुलसी के पत्ते को जो है तेल में पकाना नहीं है दोस्तों, तेल में डाल कर रख दें। 10 से 15 दिन वह अपना रस तेल में छोड़ देगा और उसको जो है यदि आप अरंड के तेल में डाल कर करते हैं तो वह तब भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। और यदि आप जो है किसी अन्य तरीके से, जैसे दूसरे तेल है कोई भी, जैसे बादाम का तेल है, उसमें डालकर आप इसको सिर में लगाते हैं तो उसके लिए आपका ज़बरदस्त फ़ायदा करेगा। आपके डैंड्रफ बिल्कुल ख़त्म कर देगा, आपके सिर के अनेक प्रकार की जो समस्याएं हैं उनको जड़ से समाप्त कर देगा दोस्तों। इतना ज़बरदस्त है। और यदि आपके सिर में बार बार खारिश रहती है तो आप क्या करेंगे, आप तुलसी के पत्तों को पका करके तेल में पका करके तो आप लगाएंगे तो आपको ज़रूर आराम मिलेगा। घुटनों में कट कट की आवाज़ आती है, घुटने आपके जाम हो चुके हैं, आपको बहुत दर्द रहता है, तो तुलसी के पत्तों को और तुलसी के बीज को पका करके आप जो है तुलसी के बीज और तुलसी के पत्तों को पका करके अरंडी के तेल में या धतूरे के तेल में दोस्तों, तो आपने क्या करना है, उससे जो है मालिश करनी है अपने घुटनों की, या जहाँ पर आपको मोच है या जहाँ पर भी आपको दर्द रहता है। आपके जो है ज़बरदस्त तरीके से बुढ़ापे की जो समस्याएं हैं, घुटनों के दर्द की समस्या, जोड़ों के दर्द की समस्या या कहीं अन्य चोट की समस्या है, तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा, आपकी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। इतना फ़ायदेमंद है दोस्तों यह
तुलसी, लेकिन हर घर में होती है और कोई भी व्यक्ति जो है इसका प्रयोग नहीं करता, बहुत कम व्यक्ति करते हैं। दोस्तों वीडियो को शेयर करें, यदि हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।